चलो दोस्तों, देखते इस पंखे के आगे कौन सा चीज टिक पाता है। सबसे पहले इस पंखे के आगे नूडल्स को लाया जाता है तो वह तो कट जाता है। उसके बाद कोका कोला के केन को लाया जाता है तो वह तो नहीं कटता। उसके बाद सिल्वर पेपर को लाया जाता है तो वह तो कट जाता है। उसके बाद खिलौने को लिया जाता है तो वह नहीं कटता है। उसके बाद आती है हाथ की बारी। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी अपने पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हाथ भी नहीं कटता है।